ये मैंने सात्रोन का 3773 का एम्पलीफायर बनाया हूँ हाथ में से। ये कंप्यूटर का जो साइड वाला कवर था उसमें काट के बनाया हूँ। ये फ्रंट में ये और इधर जगह नहीं हुआ इसलिए ये वॉल्यूम और ये सब लगा दिया ऊपर। ये देखो ये जो फ्रूट्स का कवर आता है ना उसको काट के बनाया हूँ। पीछे देखो पीवीसी बोर्ड में ये सब लगाया हूँ। अंदर ट्रांसफार्मर मेरे पास एक पड़ा था 12012 का और ये एसएमपीएस जो पंखा को चलाने के लिए और ये 3773 का बोर्ड और इसमें तो सब दिया गया था वॉल्यूम और ये ठीक है। उसमें मैं अभी ये वाला स्पीकर को बजाऊंगा। ये वाला देखो 60 वाट का और वानीटेक कंपनी का। ये मेरे पास ये वाला भी एक था लेकिन इसमें बस बेस आ रहा है, ये सब ऑफर है इसलिए मैं अभी ये भी ऑफर है एंड स्पीकर भी है। ये लिखा है ऑफर एंड स्पीकर, देख सकते हो स्पीकर एंड ऑफर लिखा है। मैं इसको बनाने के लिए कम से कम मेरे को 2 दिन लग गया था ठीक है, क्योंकि मैं इलेक्ट्रिक का काम करता हूँ हाउस वायरिंग। मेरे पास टाइम नहीं था इसलिए थोड़ा थोड़ा टाइम करके 2 दिन में इसको बनाया। देखो एम्पलीफायर में मैं स्पीकर कनेक्ट कर दिया ठीक है। अभी मैं तो मेरे पास एक ही फ़ोन है, मैं कैसे बजाऊंगा, पेन ड्राइव भी नहीं है ठीक है। कोशिश करता हूँ ठीक है।